ਕਿ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੇ ਰੋਏ ਮਰੋਂਦੇ ਰਾਜੇ ਅੰਦਰ ਬਹਿ ਜਾਣਾ ਇੱਕ ਮਰਗ ਫਿਰ ਐਡਵਾਈਜ਼ਰੀ ਜਾਰੀ ਹੋਣੀ ਬੈਠੋ ਅੰਦਰ ਫਿਰ 5 ਦਿਨ ਅੰਦਰ ਬਹਿ ਜਾਣਾ ਫਿਰ 6 ਦਿਨ ਤਿਆਰ ਹੋ ਜੇ ਚਲੀ ਪੜਾ ਹੈ ਡਿਊਟੀ ਫਿਰ ਡਿਊਟੀ ਦੇਣੀ ਫਿਰ ਕੋਹ ਨੇ ਮਰਨਾ ਫਿਰ ਇਹਨੇ ਆਰਡਰ ਕੱਢਣਾ ਅੰਦਰ ਬਹਿ ਜਾਓ ਫਿਰ ਸੈਲਰੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਰੁਕਣੀ ਲੇਕਿਨ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ ਜਾਂਦਾ ਕਿ ਉਹ ਆ ਰਕੀ ਹੈ ਪ੍ਰੋਟੈਸਟ ਚ ਬੈਠਣੇ ਕਰਨ ਤੁਹਾਡੀ ਛਵੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਅਗਰ ਤੁਹਾਡੀ ਛਵੀ ਖਰਾਬ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੀ ਹੀ ਚਿਰ ਬਚਾਏ ਲੱਗੇ ਆਪਣੀ ਛਵੀ ਦੀ ਆ ਜੈਸੇ ਬੈਠੇ ਨੇ ਕਿ ਪਤਾ ਮੈਡਮ ਅੱਜ ਮੈਂ ਬੋਲਾਂ ਦੀ ਕੱਲ ਮੈਂ ਰੋਣਾ ਨਹੀਂ ਰੋਣਾ ਤੋ ਸਾਡੇ ਕਿੰਨੇ ਪਹਿਲੇ ਦਿਨ ਦੀ ਸਾਡੀ ਕਵਰੇਜ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ ਤੋ ਸੋਚੋ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਅਗਰ ਕੋਈ ਹੋਰ ਰਜਨੀ ਬਾਲਾ ਬਣੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਹੋਰ ਰਾਹੁਲ ਬੱਟ ਜਾਂ ਦੀਪ ਵਿਜੇ ਕੁਮਾਰ ਬਣਿਆ ਤੇ ਸਾਡਾ ਜੰਮੂ ਦਾ ਸਮਾਜ ਚੁੱਪ ਰੋਗ ਇਹ ਡੁੱਗਰ ਲੋਕ ਚੁੱਪ ਰੋਗਨ ਇਹ ਚੁੱਪ ਨਹੀਂ ਰੋਣੇ ਆਵੇ ਕਿਉਂਕਿ ਨਿਹੱਤੇ ਦੀ ਮਾਰਨਾ ਔਰ ਮਰਵਾਣੇ ਦਾ ਕੰਮ ਇਸ ਸਮ ਸਰਕਾਰ ਕਰਾ ਰਹੀ ਜਿਹੜੇ ਮਾਰਾ ਦੇ ਨੁੰਦੀ ਤੇ ਕੀ ਜਾਤ ਹੋਣੀ ਹੈ ਕੋਈ ਜਾਤ ਹੁੰਦੀ ਨਹੀਂ ਇਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀ और उसके पति ने और उसकी बेटी ने वहां से डेड बॉडी उठाकर जम्मू लाई और उसने अपनी हमने आंखों से उसके डेड बॉडी को हमने उसकी चिता को हमने आग दी है। रजनी जी हम कैसे वो दृश्य भूल जाए, एक दंपत्य जीवन आतंक की भेंट चढ़ गया और सरकार कहती है कश्मीर में सब कुछ ठीक है। अगर सब कुछ ठीक है आप तो कश्मीर में सेट सिक्योरिटी में घूमते हो, कश्मीर में तो हमें आप वहाँ कह रहे हो कि जाओ, जस्ती पे लिखा हुआ है कोलियों पे नाम हमारा, कैसे जाएंगे वहाँ पर। ਇਹ ਸਾਡੇ ਭੈਣ ਤੇ ਭਰਾ ਰਿਜ਼ਰਵ ਕੈਟਾਗਰੀ ਵਾਲੇ ਜਿਹੜੀ ਆਪਣੀ ਟ੍ਰਾਂਸਫਰ ਪਾਲਿਸੀ ਦੀ ਮੰਗ ਕਰਾ ਕਰਦੇ ਲੇਕਿਨ ਇਹਦੀ ਮੰਗ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਸੁਣਾਦਾ। ਖਾਲੀ ਨੇ ਕਮੇਟੀਆਂ ਬਣਾਈਆਂ ਦੱਸ ਛੁੱਟਦੇ ਕਿ ਅਸ ਕਮੇਟੀ ਬਣਾਈ ਤੋ ਸਟਾਪ ਕਰੋ, ਤੋ ਸਟਾਪ ਕਰਨਾ ਤੋ ਇਸ ਲਈ ਜਿਹੜੀ ਕਮੇਟੀ ਬਣੀ ਦੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਮੈਡਮ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਲੋਕਤੰਤਰ ਦੇਸ਼ ਹੈ, ਇੰਡੀਆ ਇਜ਼ ਅ ਸੈਕੂਲਰ ਕੰਟਰੀ, ਸੈਕੂਲਰ ਕੰਟਰੀ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਦੇਸ਼ ਜਿਹੜਾ ਸੰਵਿਧਾਨ ਪਰ ਚੱਲਦਾ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹਰ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਦੇਖਣ ਵਾਸਤੇ ਰੂਲਸ ਰੈਗੂਲੇਸ਼ਨਸ ਹੁੰਦੇ ਔਰ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦਾ ਕਾਨੂੰਨ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਆਖਦਾ ਔਰ ਸਾਡੇ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀ ਵੀ ਆਖਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਆਖਦੇ ਇਹ ਆਖਦੇ ਕਿ ਭਾਵੇਂ ਬਲੇਗੇ ਇੱਕ ਗੁਨਾਹਗਾਰ ਬਚੀ ਆਏ ਲੇਕਿਨ 10 ਬੇਗੁਨਾਹ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨੇ ਸਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਮਿਲਣੀ ਚਾਹੀਦੀ। ਕਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ 3500 ਇੰਪਲੋਈਜ਼ ਬੈਠੇ ਨੇ ਇਹਦਾ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਹੈ? ਇਹ ਤੇ ਹਰ ਸਾਈਡ ਦਾ ਬੇਕਸੂਰ ਆ। ਇਹ 15 ਸਾਲ ਐਸੀ ਫਾਰ ਫਲੰਗ ਏਰੀਆ ਸੀ ਜਿਹੜੀ ਡਿਊਟੀ ਦਿੱਤੀ ਜਿੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਅੱਜ ਸੱਤਾਧਾਰੀ ਬੈਠੇ ਨੇ ਨੀ ਇਹਨੇ ਨਾਂ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੁਣੇ ਰਹਿਣਾ। ਇੱਕ ਦਿਨ ਜੰਦੇ ਚੋਪਰ 'ਚ ਬੈਠੀਏ ਫੋਟੋ ਸ਼ੋਟੋ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਸ਼ੂਟਿੰਗ ਕਰਦੇ ਆਈ ਜਾਂਦੇ ਆਦੇ ਕਸ਼ਮੀਰ 'ਚ ਸਭ ਕੁਛ ਠੀਕ ਹੈ। ਐਸੇ ਫਾਰ ਫਲੰਗ ਏਰੀਆ ਸੀ 'ਚ ਇਹ ਡਿਊਟੀ ਦਿੱਤੀ ਰਹੀ ਜਿੱਥੇ ਹਰ ਚੀਜ਼ ਦਾ ਡਰ ਸੀ, ਜੰਗਲੀ ਜਾਨਵਰਾਂ ਦਾ ਡਰ ਸੀ, ਹਾਰਸ਼ ਕਲਾਈਮੇਟ ਥਾ, ਮਾਈਨਸ ਟੈਂਪਰੇਚਰ ਸੀ, ਉੱਥੇ ਇਹ ਡਿਊਟੀ ਦਿੱਤੀ ਦੀਆਂ। ਜ਼ਿਕਰ ਪਈਏ ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਲਈ ਜਾਂਦੇ ਹੋ ਔਰ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਸਾਡੇ ਕੰਨੇ, ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਕ ਗੱਲ ਹੋਰ ਆਖਾਂ, ਇਹ ਵੀ ਸੱਚ ਹੈ ਕਿ ਸਾਨੂੰ ਉੱਧਰ ਦੀ ਸਿਵਲ ਸੁਸਾਇਟੀ ਦੀ ਬੜੀ ਮਦਦ ਸੀ ਔਰ ਸਿਵਲ ਸੁਸਾਇਟੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਿੱਤਾ ਭਾਵੇਂ ਕਸ਼ਮੀਰ 'ਚ ਕੱਲੇ ਵੀ ਹਾਲਾਤ ਖਰਾਬ, 8 'ਚ ਵੀ ਹੋਏ, 10 'ਚ ਵੀ, 16 ਵਿੱਚ ਕਸ਼ਮੀਰ ਦੀ ਸਭ ਤੋਂ ਬੜੀ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਸੀ 2016 ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ, ਬਾਹਰ ਪਥਰਾਵ ਹੋਤਾ ਥਾ, ਇੱਕ ਸਾਈਡ ਸੇ ਆਰਮੀ ਵਾਲੇ ਟੇਅਰ ਗੈਸ ਫੈਂਕਤੇ ਥੇ, ਆਂਖੇ ਆਸੂ ਥਮਨੇ ਕਾ ਨਾਮ ਨਹੀਂ ਲੇਤੀ ਥੀ। ਮੈਂ ਤੋਹੀ ਇੱਕ ਵਾਕਿਆ ਸੁਣਾਨੀ ਹੈ, 2016 ਦੀ ਐਜੀਟੇਸ਼ਨ ਹੀ, ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ 3 ਸਾਲ ਦੀ ਬੱਚੀ ਹੈ, ਇੰਨੀ ਹਰੀ ਬੱਚੀ ਹੀ ਨਰਸਰੀ ਚ ਪੜ੍ਹਦੀ ਸੀ, ਮੈਂ ਉਸੇ ਸਕੂਲ ਭੇਜਿਆ, ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਡਿਊਟੀ ਕੇ ਰਹੀ ਸੀ, ਮੇਰੀ ਬੱਚੀ ਮੈਂ ਘਰ ਪੁੱਜੀ ਘਰ ਨਹੀਂ ਪੁੱਜੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਸੋਚਿਆ ਮੇਰੀ ਬੇਟੀ ਨਹੀਂ ਆਈ, ਮੈਂ ਡਰਾਈਵਰ ਦੀ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਡਰਾਈਵਰ ਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਡਮ ਇਹ ਸਾਡੇ ਘਰਾਂ ਕੋਲੋਂ ਕੋਈ 50 ਮੀਟਰ ਦੀ ਦੂਰੀ ਪਰ ਮੇਰੀ ਬੱਸ ਲੱਗੀ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਾਹਰ ਬੜਾ ਖਤਰਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹ ਨਹੀਂ ਆਈ ਸਕਾ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ ਆਖਿਆ ਡਰਾਈਵਰ ਦੀ ਮੈਂ ਆਨੀ ਹੈ ਬੱਚੀ ਨਾਲ, ਉਹਨੇ ਸਟ੍ਰਿਕਟਲੀ ਮਨਾ ਕੀਤਾ ਕਿ ਮੈਡਮ ਨਹੀਂ ਆਣਾ, ਆਪ ਯਹਾਂ ਬਹੁਤ ਖਤਰਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਆਪਕੋ ਕੁਛ ਵੀ ਹੋ ਸਕਤਾ ਹੈ। ਤੋ ਸੋਚੋ ਇੱਕ ਨਿੱਕੀ ਬੱਚੀ, ਮਾਸੂਮ ਜੀ ਬੱਚੀ ਔਰ ਬੱਸਾਂ 'ਚ ਉਹ ਸਾਡਾ ਸਟਾਫ ਲਾਸਟ ਸਟਾਫ ਹੀ ਬੱਚੀ ਕੱਲੀ ਰਹੀ ਰਹੀ, ਕਿੰਨੀ ਘਬਰਾਈ ਰਹੀ ਹੋ ਤੁਸੀਂ ਤੇ ਇਹ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਖਤਰਾਬ ਹੋ ਰਿਹਾ ਕੀ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਇੰਪਲੋਈਜ਼ ਹਨ, ਇੱਕ ਕੁਲੀਕ ਹਨ ਮੇਰੇ, ਮੈਂ ਉਹਨੇ ਫੋਨ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਸਰ ਇਹ ਗੱਲ ਹੋਈ ਰਹੀ ਉੱਧਰ ਦੇ ਮੁਸਲਿਮ ਹਨ, ਮੈਂ ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਸਰ ਕੁਛ ਕੀ ਕਰਨਾ ਚਾਹਦਾ, ਉਹਨੇ ਆਖਿਆ ਮੈਡਮ ਆਪ ਘਰ ਸੇ ਬਿਲਕੁਲ ਬਾਹਰ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਣਾ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੀ ਬੇਟੀ ਦੀ ਲਿਆਗਾ। ਉਹ ਵਿਚਾਰਾ ਉਸ ਪਥਰਾਵ 'ਚ ਗਿਆ, ਉਹਨੇ ਬੇਟੀ ਦੀ ਬੱਸਾਂ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਿਆ, ਚੁੱਕੀ ਲੈਂਦਾ ਜਿਹੜੇ ਪਥਰਾਵ ਹੋ ਰਿਹਾ ਨਾ ਉਹ ਇਹ ਨਹੀਂ ਦਿਖਦੀ ਹੈ ਕਿ ਕੌਣ ਅੱਗੇ ਆ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਕੋਈ ਵੀ ਪੱਥਰ ਵੱਜ ਸਕਦਾ। ਉਹਨੇ ਉਸੀ ਬੱਚੀ ਦੀ ਕੱਢੀ ਲੈਂਦਾ ਬੱਸਾਂ 'ਚੋਂ ਔਰ ਖੇਤਰੇ ਦੇ ਰਸਤੇ ਮੁੰਡਿਆਂ ਪਰ ਕੁਛ ਕੁੜੀ ਦੀ ਚੁੱਕੀਏ ਘਰ ਬਚਾਇਆ, ਅਸੀਂ ਭੁੱਲ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਦੀ। ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖੋ ਮੈਂ ਤੁਸੀਂ ਇਹ ਵਾਕਿਆ ਕੀ ਸੁਣਾਇਆ, ਇਹ ਕੀ ਸੁਣਾਇਆ ਇੰਸੀਡੈਂਟ ਕੀ, ਇਸ ਲਈ ਸੁਣਾਇਆ ਕਿ ਚਾਹੇ ਕਿਹੜੇ ਵੀ ਹਾਲਾਤ ਹੋਏ ਹੋਗਣ ਉਹਨੇ ਲੋਕੇ ਸਾਨੂੰ ਪ੍ਰੋਟੈਕਸ਼ਨ ਦਿੱਤੀ, ਹਰ ਸਾਨੂੰ ਆਸ਼ਵਾਸਨ ਦਿੱਤਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ, ਤੁਸੀਂ ਆਰਾਮ ਕਰਨੇ ਰਹੋ ਇੱਥੇ, ਭਾਵੇਂ ਡਿਊਟੀ ਨਹੀਂ ਆ ਗਿਓ ਅੰਦਰ ਘੂਰ ਆਓ। ਅੱਜ ਦੀ ਡੇਟ 'ਚ ਮੈਡਮ ਜਿਹਦੇ ਘਰੇ ਅਸੀਂ ਰੋਂਦੇ ਜਿਹਦੇ ਕਨੇ ਅਸੀਂ ਡਿਊਟੀ ਦਿੰਦੇ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਨਹੀਂ ਲੈ ਰਹੇ ਆ, ਅਸੀਂ ਕਿਰਾਏ ਦੇ ਘਰੇ 'ਚ ਰੋਂਦੇ, ਉਹ ਸਾਨੂੰ ਉਹ ਸਾਫ਼ ਆ ਖਰੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਦੇਖੋ ਮੇਰੇ ਘਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਰੋਂਦਾ, ਤੁਸੀਂ ਖਤਰਾ 24 ਘੰਟੇ ਕੋਹਾ ਟਾਈਮ ਵੀ ਸੀ ਕੁਛ ਹੋ ਸਕਦਾ, ਜਾਂ ਮੈਂ ਕੋਹਾ ਕਨੇ ਡਿਊਟੀ ਦਿੰਦੀ ਆ ਜਿਹੜੇ ਮੈਜੋਰਿਟੀ 'ਚ, ਤੇ ਕਿਆ ਜਿਲੇ ਮੀਂਹ ਕੁਛ ਹੋਈ ਯਾਗ ਦੱਸੇ ਬਾਰੇ 'ਚ ਚੁਣੀਏ ਮੀਂਹ ਕੱਢੀਏ ਗੋਲੀ ਮਾਰੀ ਓੜਗਨ, ਕਿਆ ਉਹ ਆਨਸਰੇਬਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈ ਜਾਂਦੇ? ਉਹਨੇ ਜ਼ਿਆਦਾ ਸਵਾਲੋਂ ਕੇ ਕੜਕੜੇ ਮੈਂ ਉਹਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਖੜਾ ਕੀਆ ਜਾਏਗਾ, ਉਹ ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾ ਰਹੇ, ਆਪਣੀ ਜਾਨ ਬਚਾ ਰਹੇ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਸਾਡੀ ਸਰਕਾਰ ਕੀ ਕਰਾ ਰਹੀ ਹੈ? ਉਹ ਆਖਈਏ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਜਾਨ ਕੋਲੋਂ ਬਾਇਓਮੈਟ੍ਰਿਕ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੀ, ਸਰਕਾਰ ਸਾਨੂੰ ਆਖਰੀ ਕਿ ਬਾਇਓਮੈਟ੍ਰਿਕ ਬੜੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਦੇਖੋ ਇਹ ਬਾਇਓਮੈਟ੍ਰਿਕ ਦੇ ਅਗੇਂਸਟ ਨਹੀਂ ਹੈ,
सरकार की कोई भी पॉलिसी के अगेंस्ट नहीं है, क्योंकि सरकारी कर्मचारियां ए हर एक प्रोग्राम जिहड़ा सरकार की तरफों निकलता ना, यह अपने दफ्तरें च अपने ऑफिस अपने स्कूलें च काम करी करिए उस काम की सर अंजाम दिने, फिर एक कोई फ्रूटफुल रिजल्ट आता तो वाह वाही साड़ी सरकार की होंगी है। हर एक प्रोग्राम पर काम करने आए, बैक टू बैक विलेज प्रोग्राम ही इस साल मैं अटेंड नहीं किया, पिछले साल मैं रात 8 बजे अपने जो उधर का स्टाफ ही मुस्लिम उनके कन्ने रात 8 बजे स्टाफ पूरा बैठिए स्कूलें च अह काम किया, तो फिर अह घर आए नेरे पेरे, लेकिन उस टाइम मैडम हालात खराब नहीं है। अज की डेट च मैडम उत्थे साफ तौर पर सीधे मिनोरिटी जिहड़ी कम्युनिटी है वह गोली के निशाने के उपर है, तुस दसो साडा काम ते उन सुरक्षा कर्मचारियों को भी अग्गे चली गया, सुरक्षा कर्मचारी जिहड़े उत्थे काम करा रहे हैं उन्हें बड़े हाईली थैंकफुल हाँ, वह काम करते तां सानूं सुरक्षा मिलदी है, अपने घरें च महफूज रहिंदे आ, उन्हें भी हथियार होंदे ट्रेनिंग होंदी और वह भी सीधे गोली के अग्गे नहीं जांदे हैं, तुस सुनाओ साडा काम ते उन्दे कोल भी अग्गे चली गया, इह इक दिन ही हत्ते जाना इक सीधे गोली अग्गे जाना इक अपने निक्के निक्के न्याणे कन्ने लिए जाना, कौन चाक तुस दसो रजनी बाला की कुड़ी ने अपनी माँ की डेड बॉडी उतो चुकी है कश्मीर का जम्मू ली और बाद चो वीडियो वायरल हो रही कि सीओ कुलगाम जी ने अर्जी दी कि मेरी तो डर लगता है मैं कुछ सेफर प्लेस भेजुड़ो, उसने ट्रांसफर उन्हें ट्रांसफर पॉलिसी नहीं मंगा रही है, और उस टाइम मैं तुम्हें एक गल क्लीयर करनी हाँ कि उस टाइम कोई कंसैप्ट नहीं है साढ़े जम्मू की जी कम्युनिटी है डोगरा कम्युनिटी है साढ़े जो जम्मू के लोग होंगे भावे सिख मुस्लिम कोई भी है कुछ भी धर्म का वह साढ़ा डोगरा है साढ़ा अपना भैन भरा भावे कोई भी जाति विशेष धर्म विशोच कने तालुकात रखता है, अज हर एक बच्चे बच्चे नहीं पता है देश विदेश च साढ़ा पता चली गया कि कश्मीर च टारगेट किलिंग हो रही है डोगरे इतों आनी धरने पर बैठे थे, तुम दसो अज की सिचुएशन जिन्हें 4 महीने की सैलरी रुकी थी 5 महीने की अगर कोई इंपलॉय मजबूरी चलिए चली है ड्यूटी ज्वाइन करी हेठा सैलरी वास्ते अगर वो कुछ हो गया तो उस टाइम तो लोग इन्हें सड़कें पर है नहीं उतरे उस टाइम सिर्फ ऐसे ही रौला पाया जल्द रजनी मैडम जी मारिया, अज तो हर कोई पता है फिर क्यों होगा जम्मू च जड़ी अग लगग ना, फिर मैं आखनी हाँ साड़ी सरकार वस साड़ी सरकार की उस अग की रोकना बड़ा मुश्किल हो गया, और तुम क्या करा रहे बायोमैट्रिक असिस्टिंग का आर्डर कटिए सानू उन्दे अगे सुट्टा रहे ना, साड़ी सरकार की करा रही इस टाइम उन्दी उन्हें अशियारी दिया रही है कि अहें भेजा रहे हाँ यह साड़ी अपनी की सरकार है तो अपने के कर्मचारियों भेजा रहे हैं तो मारो इन्हें। एक सवाल पूछ लें टारगेट किलिंग ये भी नहीं खत्म हुई तो उसके बाद जो TRF है वो जो आतंकी संगठन है वो रोज नवी नवी लिस्टा कटता इस भी तो ही आखा है तुस जाओ कैली आखा दे देखो वो रोज लिस्टा कटा रहे उन्हें लिस्ट साल हो दिखते अहें तो 1.5 साल हो टारगेट किलिंग होंगे और वो अपने वादे के बड़े पक्के साड़ी सरकार वादे की पक्की है नहीं है, मैं सीधी आखा रही हूँ गल सरकार वादे की पक्की नहीं है लेकिन वो वादे के पक्के ना अगर कुछ आते तो करिए दसते, लेकिन सरकार अपने लोगों ने नहीं बचा रही एक तो आम लोग एक उपर प्रशासन का ही हिस्सा है सरकारी कर्मचारी हैं किससे मांगेंगे कुछ अगर गुहार लगा के पाकिस्तान की गौरमेंट की दिन सुना चाइना रही दिन सुना अपने देश की सरकार की सुना ना रविंदर रैना तुम को सुनो देखो वो भी सू भरोसा दिए गए फिर उगे गल आई जी इतने कुछ की चलती कि नहीं डिक्टेटर डिक्टेटरशिप है शायद कुछ भी नहीं मना जो उन्हें नहीं मनवा रही जिंदी सेंटर में मजबूत सरकार है फुल मेजोरिटी जो उन्हें नहीं चला रही तो साड़ा क्यों होगा कल सू कोई मारिए सुटी आ नहीं आखना साड़ी चला रही कि नहीं आखना बड़ा आसान है मैडम तुम उस बच्ची की जी पुछो इतने राजकुमार सर आए रहे ही जिंदी बीवी ही रजनी बाला उन्हें ही पुछो जिंदा दंपत्य जीवन पूरा नष्ट हो गया और बच्ची की पुछो वह किस गहरे सदमे च है जिन्हें अपनी माँ की डेड बॉडी की कश्मीर च चुकी अग दी उसकी अह आपे की डेड बॉडी की अग दी है अह कि भुली अच्छे हूँ कि रेंद्य हो के सोचते हो तो कि गुजारा कर रहे हो मैडम राती नींदर नहीं आती तो साढ़े बैग दिख के उन्हें साढ़े बैगों से पैसे की जगह ने इस टाइम दवाइया पे रही डिप्रैशन की दवाइया पे रही क्योंकि अहे अपने बच्चे साढ़े हरास हो रहे मैं आखनी कौन पेरेंट्स होग कि अज के टाइम च अपने बच्चों का स्कूल बंद करवाइए उसी तो धरने से बिठाओ कोई माँ प्यो होगा अज के टाइम च अगर उसे कुछ नहीं ना हो रहा होता मैं तुम्हें सच सुनानी अगर रजनी बाला की किलिंग के बाद कोई किलिंग नहीं ना आती अह चली जाना ही साढ़ा हौसला टुट जाना ही लेकिन वो थमने का ना नहीं लै रही ये साढ़ा की कसूर है कि टारगेट किलिंग नहीं रुका रही साड़ा कोई कसूर नहीं है कमेटी तो है बनाई डिनाइल मोड पर रखी उड़ी कमेटी ने अपना काम नहीं किया साड़ा की कसूर है कमेटी से पूछो कमेटी की इंस्ट्रक्शन दियो उनकी सैलरी रोको तो जिथे तुम तो काम करना चाहता उत्थे तुम करा रहे नहीं सानू तुम तंग करने की कोशिश करो हरास करा रहे सैलरी बंद करिए अगर इस हालात में मैं आखनी अहें इन्ने डिप्रैशन च जाई चुके हैं अगर कोई इंपलॉयज साढ़े 2 इंपलॉयज मरी है त्रै साढ़े हॉस्पिटलाइज किए रहे अगर सानू कुछ हो गया साढ़े बच्चे इं भी मरना तो इं भी अहें मरना तो सुनाओ के हालात हैं साढ़े शौक कने नहीं बैठे रहे ए 45-47 डिग्री का टैंपरेचर उत्थे अमेरिका चौंकी च बैठे रहे अहें दिखिया तुसें पता है इन्नी गर्मी जिसले पसीना नचड़े नचड़े सानू एक टेंट की परमिशन नहीं दी विदाउट टेंट अहें गर्मी च उत्थे बैठे बूटे थले थले बढ़ते ही 4-5 बूटे हुण उत्थे अज बारिशां भी दिखियां निक्के निक्के बच्चें कन्ने ठंड हो रही है
अज भी बच्चे बिठाए रहा साड़ी मजबूरी है और मजबूरी बड़ी बड़ी है साड़ी जिंदगी के जुड़ी दी है क्योंकि हालात अच्छे नहीं है ए नहीं जाई सकते विदेश देश विदेश के लोगों को पता चला रहा लेकिन साढ़े वास्ते अकेले ऑर्डर करता रहे इन्हें नहीं पता चला रहा जो कश्मीर च बैठे ने ये आखा रहे अनऑथराइज्ड एक्सपेंडिंग तो मैं तुम्हें एक गल और सुना जिया शनिवार उत्थे लेबर की मारे नहीं अगर अस उत्थे होंदे ना सरकार ने एडवाइजरी जारी करी होनी मिनोरिटी बाहर नहीं निकलो उसे दिन करी ओड़नी फिर साढ़े पांच छह दिन अहें अंदर आना ही फर्क सिर्फ इन्ना है कि अहें उत्थे नहीं बैठे रहे अहें इत्थे आनी धरना करा रहे हैं सरकार की प्रोटेस्ट जिहड़ा ना वह एक आंख कहते हैं ना वो बाह नहीं रहा है कि ये प्रोटेस्ट करे प्रोटेस्ट नहीं करने चाह रहे उत्थे चली जाचे उत्थे टारगेट किलिंग होंदे रोए मरोंदे जाचे अंदर बही आना एक मरग फिर एडवाइजरी जारी होनी बैठो अंदर फिर पांच दिन अंदर बही आना फिर छे महीने दिन तैयार होइए चली पड़ा है ड्यूटी फिर ड्यूटी देनी फिर कौन मरना फिर इन्हें ऑर्डर कटना अंदर बही आओ फिर सैलरी भी नहीं रुकनी लेकिन कोई पता नहीं चलना चाहता कि वो आ रहा है प्रोटेस्ट च बैठने के तुम्हारी छवि खराब हो रही है अगर तुम्हारी छवि खराब हो रही है तो तुम कितने ही चिर बचाए लगे हो अपनी छवि भी आज जैसे बैठे ना कि पता मैडम आज मैं बोला नहीं कल मैं रोना नहीं रोना तो साढ़े कन्नै पहले दिन की साड़ी कवरेज करा रहे हो तो सोचो इस चीज की अगर कोई और रजनी बाला बनी या कोई और राहुल भट्ट या दीप विजय कुमार बनिया तो साढ़ा जम्मू का समाज चुप रोग ये डुगर लोग चुप रोगन ये चुप नहीं रोने आए क्योंकि निहत्ते की मारना और मरवाने का काम इस टाइम सरकार करा रही जो मारा रहे उनकी तो क्या जात होनी है कोई जात होती नहीं है लोगों की इन्ना मिठा मिठा बोलते महाराज इनकी गल जी है वो तो सुन लो तो इतने और भी जो 3500 पूरे इंपलॉय वो इतने जम्मू कश्मीर की अगर गल करिए कश्मीर तो जो जम्मू पुजते हैं तो और अगर इनकी गल मैं तुम्हें अगे रखाओ मैं तुम्हें अगे रखी उड़ी बड़े दिन हुई इन्हें इतने बैठे धरने उपर लेकिन सरकार है जी टस तो मस नहीं हुई रोई रोइए भी इतने आखी उड़े बड़े प्यार करने भी आखी उड़े सरकार पता नहीं कि भाषा समझ दी है तो इन्ना मैसेज जो लेफ्टिनेंट गवर्नर तक तुम्हें पहुंचा।